सब्सक्राइब कीजिए हेडलाइंस स्पोर्ट्स और बेल आइकन को दबाकर क्रिकेट की खबरें पाएं सबसे पहले। वर्ल्ड कप 2019 के पहले सेमीफाइनल में इंडिया का सामना न्यूजीलैंड से मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफर्ड स्टेडियम में होगा। इंडिया और न्यूजीलैंड पहली बार इस टूर्नामेंट में भिड़ेंगे क्योंकि ग्रुप स्टेज में बारिश की वजह से मैच धुल गया था। अब सवाल यह है कि सेमीफाइनल में क्या होने जा रहा है। आखिरकार यहाँ का मौसम कैसा है, तो आपको बता दें कि सेमीफाइनल को लेकर भी बारिश का साया मंडरा रहा है। मैच वाले दिन बरसात की संभावनाएं जताई जा रही है। हालांकि नॉकआउट मैच के लिए आईसीसी ने रिजर्व डे रखे हैं। ऐसे में सेमीफाइनल और फाइनल मैच के दिन बारिश होने पर अगला दिन रिजर्व होगा। हालांकि फैंस के लिए बुरी खबर यह भी है कि इंडिया न्यूजीलैंड के सेमीफाइनल मैच के अगले दिन भी बारिश होने का अनुमान है। साथ ही इस दौरान बादल छाए रहेंगे, यानी 2 दिन तक बारिश आ सकती है। अब सवाल यह है कि बारिश किसका खेल बिगाड़ेगी। अगर रिजर्व डे के दिन भी बारिश हुई तो क्या होगा। फिर इंडिया और न्यूजीलैंड में कौन सी टीम फाइनल में जाएगी, क्योंकि ग्रुप स्टेज की तरह यहाँ पर भी एक पॉइंट देकर काम नहीं बन सकता। फाइनल के लिए दोनों में से किसी एक टीम का फैसला होगा। ऐसे में किस्मत और ग्रुप स्टेज में इंडिया का प्रदर्शन उसकी मदद कर सकता है। अगर बारिश की वजह से मैच नहीं हो पाता तो इंडिया बिना मैच खेले ही फाइनल में चला जाएगा। इसकी वजह होगी ग्रुप स्टेज में मिले अंक, यानी कि बारिश मैच का मजा तो किरकिरा कर सकती है, लेकिन टीम इंडिया उसके बावजूद भी फाइनल जरूर खेलेगी। इस वीडियो पर अपनी राय रखिए, वीडियो को शेयर कीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए।